नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दिलखुश। स्वागत आप सभी का ट्रेंडिंग टॉपिक ज्ञान में। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, अगर आप भी एक Redmi 9 पावर का स्मार्टफोन का यूज करते हैं तो आपको भी ईयर स्पीकर का प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, जो कि सही से आवाज नहीं आना, या आवाज कट कट के आना, या आप कॉलिंग कर रहे हैं तो उस टाइम में आपको आवाज ही नहीं आना, या आपका आवाज रुक जाना, या आपका आवाज जो है कि बहुत मोटा मोटा आना, या आपका बहुत आवाज जो है कि फट फट के आना। आपको ईयर स्पीकर से रिलेटेड या प्लस साउंड से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आपको देखने को मिल रहा है Redmi 9 पावर स्मार्टफोन में, तो अभी मैं इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूं और करके भी दिखाऊंगा और आपका सॉल्व भी होगा। अगर आपकी मोबाइल में भी प्रॉब्लम है तो आप इस वीडियो को शुरू से अंत देख लीजिए और अपने मोबाइल में इनेबल कर लीजिए, तो आपका प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। तो सिंपली गाइस, उसके लिए आपको करना क्या, आपको अपने मोबाइल के फोन ओपन करना, ओपन करने के बाद फोन सेक्शन में आना है। आने के बाद यहाँ पे सर्च करना है ******** जैसे यहाँ पे इतना क्लिक करेगा आप देख सकते हैं रिकवर टेस्ट का ऑप्शन है। तो फाइनली आपको यहाँ पे रिकवर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, आपको यहाँ पे मैं माइक में थोड़ा सा आवाज सुना रहा हूँ कि कितना स्लो स्लो बोला जा रहा है। यहाँ पे आपको जो बोला जा रहा है, बहुत स्लो स्लो बोला जा रहा है, वो आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। 5:2 मुझे यहाँ पे बोला जा रहा है, मैंने 5:2 क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद आप पास का ऑप्शन है, पास को ऑप्शन पर लाइक ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं टॉप टू स्पीकर, यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे टेस्ट का ऑप्शन को क्लिक किया, तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी कितना आवाज बढ़ गया। तो इस टाइप से गाइड आपका भी आवाज बढ़ जाएगा और आपका जो ईयर स्पीकर का प्रॉब्लम सोल्यूशन है वो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। पहले देखे थे आपके कितना स्लो आवाज था, लेकिन बट अभी देखे कि कितना ज्यादा आवाज आ गया और आवाज भी बहुत अच्छा है। यहाँ पर भी आपको जो भी बोल रहा है वो आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। 4:1 बोला जा रहा है, मैंने यहाँ पे 4:1 क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद पास का ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं अभी कितना आवाज आ रहा है। इस टाइप से गाइड आपका धीरे धीरे ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अभी जो यहाँ पे आपको वर्ड बोला जा रहा है उसको आपको यहाँ पे क्लिक, यहाँ पे मुझे 6:3 बोला जा रहा है, मैंने 6:3 क्लिक किया। क्लिक करने के बाद पास वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपका इस टाइप से जो है आपका टेस्ट हो जाएगा। होने के बाद ये आपका जो भी आपका ईयर स्पीकर प्लस साउंड का जो प्रॉब्लम था वो सारा का सारा प्रॉब्लम का सोल्यूशन आपको हो जाएगा। तो इस टाइप से गाइड आपने देखा कि पहले कितना स्लो था, उसके बाद मैंने जिस इसको प्रॉब्लम को सोल्यूशन किया तो देखा आपने कितना ज्यादा आवाज बढ़ गया। तो इस टाइप से गाइड आपका Redmi 9 पावर स्मार्टफोन का ईयर स्पीकर जो साउंड का प्रॉब्लम है, दोनों का प्रॉब्लम का सोल्यूशन हो जाएगा। आपका यहाँ पे सारा का सारा प्रॉब्लम जो है वो आपको यहाँ पे सही का टिक लग गया। इस टाइप से आपका प्रॉब्लम का सोल्यूशन हो जाएगा, जो कि लाइव प्रूफ मैंने अभी बताया। अगर ये वीडियो आप सभी को थोड़ा सा भी पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए दोस्तों के पास, और हमारे चैनल से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तो मिलते हैं इसी तरह किसी नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको भी कोई भी सवाल या जवाब है, अगर आपको कोई भी वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करिए, मैं आपको वीडियो दूंगा और आपका कोई भी सवाल हो उसका मैं जवाब देने की कोशिश करूंगा। तो आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर, और हमारे चैनल से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।